अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हम सबका फ़ोन में एक इमरजेंसी अलर्ट आ रहा है। यहाँ पर देखिए इमरजेंसी अलर्ट, दिस इज़ ए सैम्पल टेस्टिंग मैसेज सेंड थ्रू सेल ब्रॉडकास्टिंग सिस्टम बाय डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन। तो दोस्तों हमें एक डर भी लग जाता है और एक बीप आवाज़ भी होता है। हमें लगता है कि कहीं हमारा फ़ोन हैक तो नहीं हो रहा है। तो दोस्तों इस मैसेज से, इस इमरजेंसी अलर्ट से डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये एक सैम्पल टेस्टिंग मैसेज है, तो इससे आपका फ़ोन कोई ख़तरे में नहीं जाएगा। दोस्तों ये जो टेलीकम्युनिकेशन सिस्टम जो है वहाँ से भेज दिया जाता है। तो अगर आपका फ़ोन में भी ऐसा बीप आवाज़ होता है और अगर ये इमरजेंसी अलर्ट आ जाता है तो डरने की ज़रूरत नहीं है। ये बिल्कुल सेफ़ मैसेज है।